Jasmeet Singh Sandhu has achieved third rank in Civil Services Exam 2015 in his fourth attempt. He is an engineer from IIT Roorkee and is presently working as an IRS probational officer. Jasmeet's father, J.S. Sandhu, is an officer in the Agriculture Ministry and his mother, Surinder Sandhu, is a homemaker. He gave credit for his success to his family, friends and teachers. He underlined some indispensable points for the IAS exam preparation in talks with JagranJosh.com. How do you feel after getting success in the IAS exam 2015? Sir, I feel very satisfied, relieved and khushi is baat ki hai ki jo kaam shuru kiya tha wo ek logical end tak pahuncha hai. Whom would you like to thank for your success in the IAS exam and why? बहुत सारे लोग हैं. इफ आई वर टू रिकॉल, माय फैमिली हैज बीन ऑलवेज देयर, फ्रेंड्स हैव बीन ऑलवेज देयर एंड टीचर स्पेशली मुकुल पाठक सर हैज बीन ऑलवेज देयर. आई वुड लाइक टू थैंक देम ऑल. प्लीज टेल अस अबाउट योर फैमिली एंड एजुकेशनल बैकग्राउंड. माय फैमिली हैज अपार्ट फ्रॉम मी थ्री मेंबर्स एंड माय फादर हु इज करेंटली वर्किंग एज अ डीडीजी आईसीआर इन मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर एंड माय मदर इज अ हाउसवाइफ एंड शी हैज बीन ऑलवेज अ कंटिन्यूअस सपोर्ट एंड मोटिवेशन फॉर मी. My younger brother is an engineering graduate, passed out from IIT Delhi in the last year, and he has been always working along with me and motivating me as well. And myself, I have graduated from IIT Roorkee in 2010, then I gave attempts in 11 and 12. I dropped an year in 13, but I again qualified in 14 and 15th attempts. Thank you. When did you choose to become a civil servant and why? It was basically after graduation that I thought ki kaun kaun se avenues hain working ke liye, employment ke liye, and to me then public services appealed a lot because I felt social recognition bhi and opportunity to make a change bhi as well. Please tell us about your previous selection in civil services. I have had four attempts. 2011 and 12 mein two attempts I gave. I qualified for the interview but I couldn't make it to the finalist. Then I appeared for Punjab State Civil Services exam in 2013 where I secured the 6th rank. Wahan se ek necessary confidence aaya. Then I gave the 2014 and 2015 UPSC exam aur jisme 332 rank aur 3rd rank aaya finally. What motivated you to reappear in the civil services exam? It was basically the fact that it always felt that the job was incomplete. And I felt I had it in me to reach to the top. And वो एक जो necessary confidence था पंजाब से civil services से आ गया था. And I felt that I need to give one or two more attempts. Please tell us about your hobbies and interests. I basically like playing football. I have been a football player also at the district level. And we have myself and my brother also watch football a lot in spare times. Plus I like blogging a lot. And I have written most of my preparation strategies and essays and everything on a social platform known as Quora. So that is also one of my favorite pastimes. What will be your priorities after becoming an IAS officer? Mostly, I would look at seeing a particular district and what are the major challenges. And I think by and large, the challenges would revolve around making the public schemes work and ensuring that whatsoever are the targets of the government, they are meted in that area. How much time should one give for the preparation of IAS exam? When did you start the preparations for IAS exam? मैंने खुद ने तो 2011 में preparation start की थी. Then I gave the attempts in 2011 and 12. और दोनों में interview दिया था but fully qualify नहीं हुआ था. But नए aspirants के लिए मेरा यही कहना है कि आप एक डेढ़ साल की dedicated preparation डाल लीजिए इस exam के लिए और आपका selection होना काफी हद तक अच्छा हो जाएगा फिर तैयार. Do you think examination is more analysis oriented now rather than fact oriented? पहले जरूर था एग्जाम मोर फैक्चुअल ओरिएंटेड. अब भी प्री थोड़ा बहुत फैक्चुअल ओरिएंटेड रहता है बट डिस्टिंक्टिवली मेंस तो एनालिसिस ओरिएंटेड चला गया है. एंड आई वुड ऑलवेज से कि आप फैक्ट की तरफ देखो बट ऑलवेज लुक एट इट द लार्जर पिक्चर. थोड़ा लार्जर पिक्चर कॉन्टेक्स्ट को भी देखो साथ के साथ ताकि आपका एनालिसिस अच्छा रहे. इज ज्वाइनिंग कोचिंग इंस्टीट्यूट इंडिस्पेंसिबल फॉर क्लियरिंग द एग्जाम? मेरा खुद का एक्सपीरियंस आपके साथ एक आध मिनट में शेयर कर देता हूँ. व्हाट आई वुड से, मैंने 2011 में एक बहुत ही रिपीटेड कोचिंग इंस्टीट्यूट को ज्वाइन किया था एंड पूरा साल कोचिंग के बाद आई फेल्ट अ बिट चीटेड बट आई हैव ऑलवेज सेड कि कोचिंग इंस्टीट्यूट्स आपको बस एक हल्की सी डायरेक्शन दे सकते हैं. तैयारी आपको खुद करनी होगी, मेहनत खुद करनी होगी, तो कोई इंडिस्पेंसिबल नहीं है. इनफैक्ट आजकल तो बच्चे वो वाले ज्यादा निकल रहे हैं जो कोचिंग इंस्टीट्यूट्स में नहीं जा रहे हैं. तो मेरी भी सजेशन यही होगी आपको कि आप कोचिंग इंस्टीट्यूट्स ना ज्वाइन करें. डिड यू यूज इंटरनेट? हाउ हेल्पफुल वाज इट?
I did use lot of internet और internet का utilization मैंने ऐसे किया था कि I used to prepare a lot of government schemes, policies, acts वगैरह इनके लिए use करता था. थोड़ा factual basis को भी cover up करने के लिए internet use किया था. And also कभी कभी जब एक particular article में एक concept explain नहीं होता है, then I used to look it up on the internet ताकि उसकी full explanation हो सके. Which resource is the most relevant to update day-to-day knowledge as well as backgrounds of events and how? अगर आप जनरल नॉलेज और करंट अफेयर्स की बात करेंगे आईएएस एग्जाम के लिए, मैं फील करता हूँ कि इनसाइट्स ऑन इंडिया की वेबसाइट बहुत अच्छी है और उसमें आपको काफ़ी मटेरियल मिलेगा. उसके अलावा आप आईएएस बाबा की वेबसाइट भी देख सकते हैं एंड पुराना मुरुनाल भी एक बहुत अच्छी वेबसाइट रही है जिसमें बहुत ही अच्छा प्रिपरेशन मटीरियल रहा है. साथ के साथ साथ और भी वेबसाइट्स हैं जो आपको सप्लीमेंट कर सकते हैं तैयारी, और आप समय पड़ने पर उनकी भी सहायता जरूर लें. What type of mindset should the candidates keep to handle evolving pattern of IAS exam? Mindset अपना ये बनाइए कि एग्जाम में जो आपने पढ़ा हुआ है किसी टेक्स्ट बुक में, किताब में, उसमें से कुछ सवाल नहीं आने वाला है. बी प्रिपेयर्ड फॉर अ न्यू चैलेंज, दे विल गिव यू न्यू क्वेश्चंस. तैयार रहिए कि पढ़े में से बहुत कम आएगा, तो अपनी अंडरस्टैंडिंग सही कीजिए ताकि सवाल नया भी हो तो आप अपने पुराने बेसिक मटीरियल्स उसे हैंडल कर पाए. Do you think a good understanding of current affairs plays an important role in the IAS exam? करंट अफेयर्स अब तो खैर मोस्ट इम्पॉर्टेंट सेक्शन हो चुका है, तो इस वक्त बहुत ध्यान रखने की जरूरत है बच्चों को कि अपने करंट अफेयर्स को रेगुलरली अपडेट करें. तो मैगजीन्स, वेबसाइट्स वगैरह को रेगुलरली फॉलो करें. इस और मैं बच्चों को ये कहना चाहूंगा कि आप इनसाइट्स ऑन इंडिया का एडिशन बहुत अच्छे से ध्यान से फॉलो कर सकते हैं. बहुत अच्छे पुल आउट्स आते हैं उनके. आप खुद उनसे पढ़ने की ये कोशिश करिए कि हमें क्या क्या सेक्शंस कवर करने हैं, और बेसिक नोट्स बनाइए. किसी वेबसाइट पे हमें फुली डिपेंडेंट नहीं हो जाना है, हमें बेसिकली उनसे मटेरियल लेना है जो हम नहीं कवर कर पाए थे. तो डिफरेंट सेक्शन से जाइए, डिफरेंट सेक्शन के थ्रू लर्न करिए जैसे आप वेबसाइट के थ्रू गो थ्रू होते हैं. What do you think about Jagran Joshi's current affairs section? Do you think it fulfills the requirements of candidates to prepare for competitive exams? अगेन, कोई भी वेबसाइट जैसे कि जागरण जोश, ये सब ये आपकी बेसिक प्रिपरेशन को सप्लीमेंट करने के लिए हैं. आप इस तरफ साथ के साथ जब तैयारी कर रहे हैं, जैसे एक दिन का न्यूज़पेपर आपने पढ़ा, तो मेरा यही आपके आपसे अनुरोध होगा कि रात में कुछ टाइम निकाल के, 15-20 मिनट निकाल के वेबसाइट को जरूर देख लें जहां पे उसकी करंट अफेयर्स की ब्रीफिंग मिलेगी आपको. उसको एक बार पढ़ लें कि आपने वो इशू कवर कर लिया है, नहीं कवर कर लिया है. अगर आप देखते हैं कि जागरण जोश या कोई और वेबसाइट में आपका वो एरिया कवर्ड नहीं है, तो उसको ड्यूली नोट करें और अपने नोट्स वहां से बना लें उस चीज के लिए. What more can be done to improve the IAS section of jagranjosh.com? जागरण जोश के सेक्शन को इम्प्रूव करने के लिए मैं यही कहूंगा कि मोर क्वेश्चंस के आंसर्स जो हैं बच्चों को दिए जा सकते हैं, जो कि एक मॉडल आंसर्स की तरह फ्रेमवर्क है. उससे क्या होगा कि बच्चों को पता चलेगा कि जो आईएएस में मेंस में सवाल आए हैं उनके कैसे अच्छे से आंसर लिखे जा सकते हैं. तो एक आंसर राइटिंग की और सेक्शन है जो मेरे हिसाब से इम्प्रूव किया जा सकता है. दूसरी बात यह है कि करंट अफेयर्स के सेक्शन में एक्सपेंशन की ये जरूरत है कि उसमें और भी रेगुलर अपडेशन अगर हो सके, तो मैं अनुरोध करूंगा जागरण जोश के प्लेटफॉर्म को. ऑलरेडी वो कोशिश करते हैं और बहुत सारे डिफरेंट सेक्शंस को कवर करने की कोशिश कर रहे हैं, और मैं यही बच्चों का अनुरोध करूंगा कि आप चाहे जितना मर्जी कम टाइम मिले, 5-10 मिनट, 15 मिनट, 20 मिनट, जितना भी टाइम मिले, जरूर एक बार इन वेबसाइट्स के थ्रू एक बार गो थ्रू हो जाएं, दिन में चेक कर लें कि आपकी कोई चीज मिसिंग तो नहीं है. प्लीज एन्यूमरेट द डूज एंड डोंट्स फॉर प्रिपरेशन ऑफ आईएएस एग्जाम. डूज में तो मैं यही कहूंगा कि ऑलवेज एक फिक्स शेड्यूल रखें, रेजिमेन रखें, और अपनी सेहत का भी ध्यान रखें साथ के साथ साथ. ऑल्सो एक फिक्स टारगेट हर रोज अपने आप को डेली असाइन करें और उसको पूरा करने की कोशिश करें. डोंट्स में मैं यही कहूंगा कि बहुत ज्यादा किताबें पढ़ने की जरूरत नहीं है, कोई कोचिंग इंस्टीट्यूट ज्वाइन करने की जरूरत नहीं है. डोंट्स में मैं ये भी कहूंगा कि अपनी कंपनी एक आध गुड फ्रेंड्स तक ही सीमित रखें, किसी गलत कंपनी का भी शिकार ना बने इस प्रोसेस के दौरान. और डोंट्स में मैं ये भी कहूंगा कि अपने आप को निरंतर इवेल्युएट करते रहें, हमेशा आइसोलेट ना हो जाएं, और मतलब ऐसा ना हो कि आपको पता ना चले टाइम कब तक निकल जाए.